हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं मधु और आज मैं लेके आई हूं छोले भटूरे एंड जलेबी भटूरे। ये मैंने ले रखे छोले, इधर कुछ अचार एंड मिर्च है, इधर मैंने ले रखी है जलेबी। तो चलिए खाना शुरू करते हैं। तो छोले भटूरे से स्टार्ट करेंगे।